दूसरा फ्लो ट्रैप बनाया है जिसका मैंने आपको समझाने के लिए थोड़ी सी ऐसे स्केच बनाया है ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो जाए जो फ्लो ट्रैप होता है एक तो उसका जो पाइप होता है वो पाइप का साइज अमूमा तीन इंच का आता है और उसके अंदर ये थोड़ी सी जगह होती है उसके अंदर एक पतली सी लेयर एक प्लास्टिक की बनी होती है जो पानी को रोकती है फिर पानी यहाँ से आएगा या ये एक लाइन बनी होती है दूसरी लाइन है पाइप की लाइन बिल्कुल एकोरेट नहीं होती फिर उस हिसाब से हमें एल्बो या टी वगैरह लगा के उसको दो तीन एल्बो से घुमा के इधर से या इधर से लेके आना पड़ता है इस तरह ड्राइंग में भी भाई ने बताया है तो वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इस तरह उसको फिर घुमा के तीन चार एल्बो लगा के ऐसे घुमाना पड़ता है एक तो ये मसला है दूसरा मसला ये है कि जैसे ही पानी आता है इसके अंदर ये थोड़ी सी जगह होती है पानी के करास होने की ठीक है यहाँ पे एक ढक्कन दिया होता है छोटा सा उसको रिपेयरिंग वगैरह करने के लिए या कचरा वगैरह निकालने के लिए तो अक्सर अवात तो ऐसा होता है कि इसमें से कचरा हम ज़्यादा नहीं निकाल पाते और इसका जो है ना बंद होने का भी ख़तरा ज़्यादा रहता है और ये जो पतली सी लेयर है या ये ढक्कन जो है ये भी अगर खुलेगा निकल जाएगा तो इससे भी स्मेल आने का खतरा रह जाता है तो ये लेयर भी बाजूगा तो टूट जाती है जिससे हमारा जो फ्लो ट्रैप है बिल्कुल नाकारा हो जाता है वो किसी भी हाल में फिर घर के अंदर की जो स्मेल है वो ख़त्म नहीं होती तो इस वजह से जो फ्लो ट्रैप है इसको ना लगाएं सबसे ज़्यादा बेहतर है इसकी जगह पे आप पी टैप लगा देंगे पी टैप का एक तो मुंह बड़ा होता है उसके अंदर कोई चीज़ जल्दी से फंसती नहीं है वो जल्दी से ब्लॉक नहीं होता और दूसरा उसके ऊपर जब पाइप लगाते हैं तो हमें इस साइड पे होल करना है तो जिस जगह पे होल चाहिए उधर होल सा ले के उस साइड पर होल करके अपना डेढ़ इंच का दो इंच का होल करके उसमें से पाइप निकाल लें उसके साथ ही दूसरा चाहिए उसी लाइन में तो दूसरा भी उसी तरह होल करके लगा दें तीसरा इस साइड पर चाहिए चौथा एक तो जहाँ से भी ले आएंगे दो एल्बो से ही हमारा काम मिसाल के तौर तो पर एक जगह पे आ रहा है तो एक एल्बो लगाई है जैसे ही मिसाल के तौर तो पे अभी दीवार के ऊपर ये हमने 45 डिग्री की एल्बो लगा के ठीक है तो यहाँ से जैसे ही हमें इस साइड पे चाहिए तो सीधी एल्बो लगा के पाइप हमारे इसके अंदर इसी जगह पे पाइप के अंदर होल करेंगे पाइप प्लास्टिक का जो पाइप होल करके उसके अंदर पाइप डाल देंगे और दूसरा लाइन दूसरी लाइन वो भी इसी साइड पे जाइए थोड़ा सा उससे इस साइड पे वो भी इस तरह होल करके तो हमारी जो पाइप लाइन है उसमें जिस पाइप लाइन में एल्बो कम लगेगी उसमें ब्लाकेज होने का खतरा उतना ही कम होता है जितनी एल्बो आप बढ़ाते जाएंगे तो उसकी बुला ब्लाक होने का ख़तरा उतना ज़्यादा बढ़ता रहता है तो इस वजह से पी टैप लगाएं ये सबसे ज़्यादा बेहतर तरीका होता है और जो पी टैप लगाने का तरीका है पाकिस्तान में दो टाइप के पी टैप आते हैं सऊदी अरब में या उमान में तो प्लास्टिक का ही पी टैप आता है दूसरा पी टैप नहीं आता लेकिन पाकिस्तान में चीनी वाले पी टैप मट्टी के पी टैप होते हैं जिसको चीनी का नाम देते हैं तो वो पी टैप आते हैं उसका जो है बाजा अकात ये देखें यह गलाई है ये जो लाइन होती है ये इसके बाज़ा बराबर आ जाती है तो जिसकी वजह से स्मेल आने का ख़तरा रहता है तो इसको जो अच्छी क्वालिटी का है वो लें फिर उसके बाद में ये जो पी टैप की ये जो साइट है ये लेवल ऊपर उठा के रखें ये साइड नीचे झुका के रखें पी टैप लगाने के बाद फिर इसके आगे जो चीनी के अंदर जो पाइप को गर्म करके इसका जो साइज़ बनाते हैं साइज़ बनाने के बाद आगे का जो पाइप हमने लगाना है उसको हमने आगे की तरफ स्लोप दे देना है ताकि यहाँ से स्मेल होने का ख़तरा बंद हो जाएगा आगे जो है ना स्लोप हमारा बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हो जाएगा तो इस तरह पी टैप लगाएंगे तो ज़्यादा बेहतर है पाकिस्तान में अगर अच्छी क्वालिटी का पी टैप मिल जाए तो वो लगा लें वो चीनी के टैप से ज़्यादा बेहतर होता है अगर अच्छी क्वालिटी का टैप प्लास्टिक वाला ना मिले तो चीनी वाला टैप लगाने का तरीका यही है इसको टैप लगाने के टाइम इसको पीछे की सेट, मतलब ये जो सेट है इसको नीचे के स्लोप दे दें तरीका भी आपको समझ आ गया होगा